पिछले कई हफ्तों से मुझे दर्जनों इस तरह की वीडियोस मेरे व्हाट्सएप में मौसूल हुई हैं और हर एक फार्मर ने एक ही तरह का सवाल पूछा है। सर, क्या ये माइकोप्लाज्मा है? क्या मेरा परिंदा आईबी का शिकार है? क्या मेरे परिंदे के गले में रेशा जमा हुआ है? कौन सी एंटीबायोटिक यूज करूं? दर्जनों फार्मर्स की तरफ से एक सवाल, लेकिन सारे के सारे फार्मर्स रॉन्ग डायरेक्शन की तरफ देख रहे थे, क्योंकि जो प्रॉब्लम आप देख रहे हैं हो सकता है ये माइकोप्लाज्मा ना हो सकता है ये आईबी का मसला ना हो सकता है कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो। इस बीमारी के पीछे जो असल वजह है वो है एस्परजिलोसिस, एक फंगस, और हम इस बीमारी को आम जुबान में ब्रूडर नमूनिया बोलते हैं। इससे पहले कि मैं आपको इस बीमारी का ट्रीटमेंट बताऊं, मैं डॉक्टर्स को, प्रेस्क्राइबर्स को, सुपरवाइजर्स को ये बताना चाह रहा हूं कि ये एस्परजिलोसिस क्यों है, ये कैसे बीमारी आती है, कहाँ से आती है और इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, इससे कैसे बचा जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? तो चैनल पे आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक करना है। आज का टॉपिक हमारा है ब्रूडर नमूनिया या एस्परजिलोसिस। क्या है ये एस्परजिलोसिस? एस्परजिलोसिस एक फंगस है, इसका नाम है एस्परजिलस फ्यूमिगेटस। इसे हम ब्रूडर नमूनिया बोलते हैं। ये हमारी सराउंडिंग्स में नॉर्मली पाई जाती है। इस वक्त इस ऑफिस में है, आप जिस शेड में बैठे ये वीडियो देख रहे हैं वहाँ पे हो सकती है, आप जिस हैचरी में बैठे हैं वहाँ हो सकती है, पिजन्स और पैरट्स वाले रूम किसी लॉफ्ट में बैठे हैं वहाँ हो सकती है, आपकी गाड़ी के अंदर हो सकती है, आपके वॉशरूम में हो सकती है। ये बड़ी आसानी से बड़ी आम पाई जाने वाली फंगस है और ये तब एक्टिव होती है जब इसका या तो प्रोलिफरेशन बढ़ जाए, इसकी तादाद बढ़ जाए, आपके बर्ड का इम्यून सिस्टम कंप्रोमाइज हो जाए तो ये एक्टिव हो जाती है। ये वायरस की तरह कंटेजियस नहीं है कि एक बर्ड टू बर्ड फैलेगी, ये इन्वायरमेंट में फैली हुई है और जैसे ही आप इसके स्पोर्स को इनहेल करते हैं तो अगर आपके लंग्स कंप्रोमाइज्ड हैं तो वहाँ ये ग्रो करना शुरू कर देती है। ब्रॉयलर्स और लेयर्स के अंदर सबसे ज्यादा ये कॉमन है पहले 2 हफ्तों के अंदर। अभी आपने बर्ड प्लेस किया है और अभी से ही बर्ड में साइन आना शुरू हो गए और ये इसमें साइंस में बर्ड मुंह खोल के सांस लेता है, गैस्पिंग करता है, वीक होता है, खाना पीना छोड़ता है, अमवात होना शुरू हो जाता है। बैकयार्ड पोल्ट्री में भी ये एक्टिव होती है और ज़्यादा अगर आपने बुरादा मोल्डी प्लेस किया है, बुरादा साफ नहीं था, आप कहीं से नया बुरादा लेके आए हैं लेकिन उसके अंदर फंगस ज़्यादा थी तो उस वजह से आपके बर्ड इन्फेक्टेड हो जाते हैं। तोतों में और जो केज बर्ड हैं, जो आपके फैंसी बर्ड हैं, उनमें ये बहुत ज़्यादा कॉमन होती है। तो होता क्या है, वो साइंस टेल बॉबिंग करते हैं, ओपन माउथ ब्रीदिंग करते हैं, उनके साउंड चेंज हो जाती है और मोर्टालिटी आना शुरू हो जाती है। मेन सोर्स मैंने आपको बताया इसका है एस्परजिलोसिस मोल्ड, एक फंगस। आती कहाँ से है? वेट लिटर से, गंदे बुरादे से। आपने बर्ड जहाँ से परचेज किया उनकी हैचरीज कॉन्टेमिनेटेड थी, हाईली एस्परजिलस से कॉन्टेमिनेटेड थी, तो ये अंडे के अंदर भी चली जाती है और जब बर्ड अंदर बन रहा होता है तब भी बर्ड को इफेक्ट कर सकती है। अर्ली चिक मोर्टेलिटी की वजह भी बनती है और अगर परिंदा सर्वाइव करके आ गया है आपके शेड पे तो वो इसी तरह से फिर सांस लेगा, नमूनिया का शिकार हो जाएगा। तो क्लिनिकल साइंस में सबसे पहला साइन तो आएगा ओपन माउथ ब्रीदिंग, गैस्पिंग, वॉइस में चेंजेस हो जाएंगे, फीड इनटेक कम हो जाएगा, बर्ड आहिस्ता आहिस्ता डिप्रेशन का शिकार होगा, ढीला होकर बैठना शुरू हो जाएगा, अमवात में इजाफा हो जाएगा। अब आपने चेक करना है कि आपके बर्ड में एस्परजिलोसिस है, तो आप बर्ड को ओपन करेंगे, ओपन करके उसके लंग्स को अपने हाथ पे रखेंगे, सामने रखेंगे। लंग्स के ऊपर वाइट या येलोइश नोड्यूल्स बने होंगे, दाने दाने से बने होंगे, ये क्लियर साइन है कि आपका बर्ड एस्परजिलोसिस का शिकार हो गया। इवन के जो एयर सैक्स हैं, जो पर्दे होते हैं सांस वाले, उसके ऊपर भी ये नोड्यूल्स बन जाते हैं। उसके बाद जब आप एयर सैक्स देखेंगे तो वो मोटी हो जाती है, जैसे माइकोप्लाज्मा केस में होती है, लेकिन यहाँ फ़र्क ये होता है कि जो फंगस के वाइट प्लेक्स हैं वो बने होते हैं जगह जगह और लंग्स बहुत ज़्यादा सख्त हो जाते हैं। डॉक्टर कामरान के सिग्नेचर डायग्नोसिस फार्मूले से आप इसको कैसे चेक करेंगे? 5 पॉइंट हैं, 5 क्वेश्चंस हैं जो आप खुद से करेंगे। पहला सवाल, एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट के बावजूद, जो कि पहले 3 दिनों में आपने एनरोफ्लॉक्सासिन और ट्राइबरसन या एनरो के साथ अमॉक्सी आप देते ही हैं, उसके बावजूद आपका परिंदा गैस्पिंग कर रहा है, मुंह खोल के सांस ले रहा है। दूसरा सवाल, क्या आपका फ्लॉक बहुत यंग है, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा हफ्ता चल रहा है? तीसरा सवाल, बुरादा जो आपने डाला है क्या वो मट्टी वाला था, आंधियां चलती रही, बुरादा आपने सही ढका नहीं, उसमें पानी लगाते रहे हैं, उसमें केक्स बने हुए थे, वो
मोल्डी था, बहुत ज़्यादा मिट्टी वाले था। चौथा सवाल, क्या लंग्स के ऊपर या एयर सैक्स के ऊपर वाइट या येलोइश नोड्यूल्स आ रहे हैं? पांचवा सवाल, हैचरी वालों से पूछें या जिस हैचरी से आपने बर्ड प्लेस किया है उस हैचरी से जहां जहां बर्ड गया है वहां पता करें कि क्या उनके बर्ड में भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है। ये 5 चीज़ें क्लियर कर देंगे कि आपका बर्ड माइकोप्लाज्मा का, आईबी का शिकार नहीं है, एस्परजिलोसिस का शिकार है। अब मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंशियल डायग्नोसिस भी बताता हूँ। ट्रीटमेंट प्लान इसका कोई खास नहीं है, एक ही एंटी फंगल ड्रग है जो आप पोल्ट्री में इस्तेमाल कर सकते हैं, वो है नाइस्टेटिन। ये जो ड्रॉप दिखा रहा हूँ ये किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाते हैं, इनका नाम है निलस्टेट। या पोल्ट्री के भी आजकल ये एंटी फंगल ड्रग नाइस्टेटिन आ रही है, वो आप ले सकते हैं। 1 ml या 1 ग्राम पर लीटर पानी के अंदर अकेले चलाएंगे, 8 से 12 घंटे का पानी देंगे और जो रिमेनिंग पानी है उसमें विटामिन ई सेल देंगे, इम्यून बूस्टर 1 ml 2 लीटर में। दूसरी चीज़ विटामिन सी ऐड करेंगे 1 ग्राम 2 लीटर के अंदर। तीसरी चीज़ उसमें एसेंशियल ऑयल और ब्रोमैक्सीन ऐड करेंगे ताकि सांस लेने में आसानी हो, रेशा ना बने, लंग्स को अफाका हो, तो वो आप 1 ml 2 लीटर में इस्तेमाल करेंगे अगले पानी के लिए। 2 पानी आपने देने हैं, पहला एंटी फंगल का, दूसरा सपोर्टिव थेरेपी का, और ये 5 दिन आप इस्तेमाल करें। प्रिवेंशन कैसे करनी है? पहला पॉइंट, अच्छी हैचरी से आपने बर्ड प्लेस करना है। चेक करना है कि वहाँ पे क्या बायोसिक्योरिटी के प्रोटोकॉल्स चलते हैं, डिसइंफेक्शन कैसे होती है। दूसरा, अगर आप खुद से हैचिंग करते हैं तो आपने हैचरीज को और इनक्यूबेटर्स को डिसइंफेक्ट करना है। तीसरा पॉइंट, फीड मोल्डी नहीं होनी चाहिए, फंगस लगी हुई फीड ना हो। आपका बुरादा साफ सुथरा हो, गंदा बुरादा ना हो, 1 फ्लाक 2 फ्लाक पुराना ना हो, मट्टी वाला बुरादा ना हो। वेंटिलेशन प्रॉपर देनी है, ऐसा ना हो कि रात के टाइम मुकम्मल शेड को पैक कर देते हूँ, हवा बार बार सर्कुलेट होती हो, वहां भी एस्परजिलोसिस का जो खतरा है वो बढ़ जाता है। दोस्तों, ब्रूडर निमोनिया या एस्परजिलोसिस एक ऐसी बीमारी नहीं है जिसे आप एंटीबायोटिक्स के साथ ट्रीट कर लेंगे। ये आपकी मैनेजमेंट की गेम है, आपकी परचेजिंग कैपेसिटी को बताती है कि आप बर्ड कहाँ से परचेज कर रहे हैं। तो अगर आपके शेड पे ये इशू आया है, मोस्टली ये गोल्डन मिस्ट्री में ज्यादातर आता है, लेयर में भी आता है, ब्रॉयलर बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है, तो आपने घबराना नहीं है, पैनिक नहीं होना। यहाँ पे एंटीबायोटिक का कोई काम नहीं है। सिंपल आपने अपने बर्ड को डायग्नोज करना है, जो मैंने 5 पॉइंट बताए हैं सिग्नेचर फार्मूला डायग्नोसिस के। उसके बाद आपने इसको नाइस्टेटिन इस्तेमाल करनी है और एसेंशियल ऑयल और इम्यून बूस्टर्स देने हैं। जो बर्ड आपका इन्फेक्शन का शिकार हो गया होगा उसका सर्वाइवल मुश्किल है, लेकिन बर्ड टू बर्ड नहीं फैल रही। तो जिन बर्ड्स को इनहेल करने से स्पोर्स अंदर चले गए हैं, एंटी फंगल ड्रग उसको बचाएगी, रोकने की कोशिश करेगी और आहिस्ता आहिस्ता आपका बर्ड कंफर्टेबल होता जाएगा। 5 दिन आप ये ट्रीटमेंट को फॉलो करेंगे, 7 दिन तक भी कर सकते हैं। अगर आपका परिंदा इस तरह के मसले का शिकार है और आपको नहीं समझ आ रही तो आप पीआर मैनेजर को रब्ता करके अपॉइंटमेंट लें, आपको हम गाइड करेंगे, आपको प्रेस्क्राइब करके बताएंगे कि आपका बर्ड कैसे ठीक होगा। फैंसी बर्ड्स के अंदर ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आता है, उनको भी अपनी लॉफ्ट्स को डिसइंफेक्ट करने की ज़रूरत है। पोल्ट्री फार्मिंग एक ऐसी फील्ड है जिसमें हर रोज़ सीखना पड़ता है, हर रोज़ नई जिद्दत आ रही है, हर रोज़ नई तरह की बीमारियां, नई तरह के चैलेंजेस हैं। इसी पोल्ट्री फील्ड को आपको बेहतर अंदाज में समझाने के लिए मैंने अपनी बुक आप लोगों के साथ शेयर की है, कमर्शियल पोल्ट्री फार्मिंग बाय डॉक्टर कामरान। अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग परचेज कर चुके हैं उनके बहुत अच्छे रिव्यूज़ हैं और पाकिस्तान पूरे में अवेलेबल है। इस मंथ के अंदर इसका इंग्लिश वर्जन आप लोगों को अमेज़ॉन के ऊपर अवेलेबल हो जाएगा। जो लोग बाहर से मेरी वीडियोस को देखते हैं, उर्दू को अंडरस्टैंड नहीं करते, वो इंग्लिश वर्जन को वहाँ से बाय करके पढ़ सकते हैं। अगर आप इस बुक को परचेज करना चाहें तो पीआर मैनेजर को रब्ता करेंगे। अगर आप वीडियो की फॉर्म में कमर्शियल पोल्ट्री फार्मिंग को समझना चाहें तो मास्टर ब्रॉयलर फार्मिंग कोर्स को ले सकते हैं। इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे तो डायरेक्ट वेबसाइट पे चले जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आप लोगों से मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।